बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स मैं हूं वलीद रजा और आपको वेलकम करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल अलिव किचन में जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स आज हम लोग अलिव किचन में बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही मुख्तलिफ किस्म के क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज तो आइये चलते हैं और बिना कोई देर की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे पोटैटो क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज बनाने के लिए मैंने साढ़े सात सौ ग्राम आलू लेकर इनको छील कर अच्छी तरह से पानी में डाल दिया था और यहाँ पे अभी हम इसको ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे यानी के कद्दूकश कर लेंगे तो यहाँ पे हमने आलू को जो बारीक वाली साइड होती है ग्रेटर की उसकी मदद से हमने इसको कद्दूकश कर लेना है तो जब तक हम यहाँ पे आलू को कद्दूकश कर रहे हैं आपको बताई देते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल अलीफ किचन सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ वीडियो को इधर ही रोक दीजिए और सबसे पहले मेरे YouTube चैनल अलीफ किचन को सब्सक्राइब करके अपना बना लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि हमारी जितनी भी लेटेस्ट रेसिपीज हैं वो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है बेल आइकन को प्रेस कर लिया है आप यहीं से वीडियो को देखना शुरू कर दीजिए जी तो मेरे बहुत ही प्यार प्यारे प्यारे मेम्बर्स यहाँ पे हमने आलुओं को कद्दूकश कर लिया है और ये देखे आपने भी इनको इसी तरह कद्दूकश करना है अगर आपने एक बेहतर रिजल्ट के बेहतर तरह की रेसिपी बना के क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज इंजॉय करने हैं और यहाँ पे अभी हमने इन कद्दूकश किए हुए आलुओं को ट्रांसफर कर देना है एक बाउल में और यहाँ पे अभी हम इसमें शामिल करेंगे एक चाय का चमच नमक और नमक शामिल करके हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मिक्स करके हमने इसको पांच मिनट के लिए ऐसे ही पड़ा रहने देना है ताकि आलुओं में जितना भी पानी है मॉइस्चर है वो निकल जाए तो मिलते हैं फिर आपसे पांच मिनट के बाद जी तो मेरे बहुत ही प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे आलुओं को हमने पांच मिनट के लिए रख लिया था और ये देखे पानी काफी हद तक निकल आया है अभी हमने दोनों हाथों की मदद से इनको अच्छी तरह से निचोड़ लेना है ताकि इनका जितना भी पानी है वो निकल जाए और ये देखे यहाँ पे हमने कद्दूकश किए हुए आलुओं को अच्छी तरह से निचोड़ के इनका पानी खुश्क कर लिया है निकाल दिया है और अभी यहाँ पे हम इसमें शामिल करेंगे दो खाने के चम्मच कॉर्न फ्लोर और आधी चाय का चम्मच हम इसमें नमक शामिल करेंगे और यहाँ पे हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और अभी यहाँ पे हमने थोड़े थोड़े ये ग्रेटेड आलू लेते जाना है और इनके गोल बॉल्स जो है वो बना लेने हैं एकदम गोल बनाइएगा और साइज आप पे डिपेंड करता है आपने कितना छोटा या कितना बड़ा इनको रखना है जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स अभी यहाँ पे हम इन क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज बॉल्स को फ्राई करेंगे और यहाँ पे हमने पैन में ऑयल को गर्म कर लिया है और ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा होना चाहिए तो जब आप ये स्टिक डालेंगे तो बबल्स अगर जल्दी से बनना शुरू हो जाएंगे तो मतलब आपका जो ऑयल है वो बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है अभी हम यहाँ पर इन क्रिसपी फ्रेंच फ़्राइज़ बॉल्स को फ्राई करना शुरू करेंगे तो यहाँ पे हमने इन फ्रेंच फ़्राइज़ बॉल्स को ऑयल में अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पे पांच से छह मिनट के लिए फ्राई कर लेना है जब तक इनका खूबसूरत सा लाइट गोल्डन कलर आ जाए तो मिलते हैं फिर आपसे छह मिनट के बाद जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे हमने इन फ्रेंच फ्राइज बॉल्स को छह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लिया है और ये क्रिस्पी भी हो चुके हैं अभी हम इनको निकालेंगे एक सौ ट्रेनर में ताकि इनका जितना भी एक्सेस ऑयल है वो निकल जाए तो यहाँ पे हमारे बहुत ही मजेदार से क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज बॉल्स बिल्कुल रेडी हैं और बाहर से ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हैं और अंदर से बिल्कुल जूसी तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की ये रेसिपी यकीन पसंद आई होगी बनाइए और अपने बच्चों को लंच बॉक्सिस में दीजिए तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है इसको लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा तो इसके साथ ही अलिफ किचन से वलीद रज़ा को इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज़